हेलो फ्रेंड्स, ओम साई टेक्नोलॉजी इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपका दोस्त दत्ता टेमकर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस डबल मोटर स्प्रे पंप की वायरिंग करने वाले हैं। उसका पूरा वायरिंग कनेक्शन कैसा होता है वो आज हम देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरा एंड तक देखें और ऐसे ही टेक्निकल वीडियो के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस स्प्रे पंप की डबल मोटर है। ये 12-14 की बैटरी है। इसमें 12-12 की बैटरी भी आती है, लेकिन 12-14 की बैटरी में ज़्यादा पंप होते हैं। ये वोल्टेज रेगुलेटर है, जिससे हम इन मोटर की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये डबल स्विच है, जिससे हम ये दोनों मोटर ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये बैटरी चार्जर कनेक्टर है, जिससे हम इस बैटरी को चार्ज करते हैं। ये वोल्टेज इंडिकेटर है, जिससे हमें पता चलता है कि ये बैटरी लो है या चार्ज है और कब चार्ज करनी है। इसका ये इंडिकेटर हमें वोल्टेज बताता है। तो दोस्तों, हमने इस बैटरी में ये दोनों प्लस माइनस के वायर अटैच कर लिए हैं। उसके बाद दोस्तों, हमें ये चार्जिंग सॉकेट इस बैटरी में अटैच करना है। उससे पहले मैं आपको इसकी वायरिंग बताता हूँ। दोस्तों, इस चार्जिंग सॉकेट पर यहाँ पर एन लिखा हुआ है, यानी न्यूट्रल। दोस्तों, इस स्प्रे पंप का थोड़ा अलग होता है। इसे न्यूट्रल की जगह माइनस नहीं बल्कि प्लस हुआ है। अगर आप इस न्यूट्रल की जगह माइनस वायर अटैच करोगे तो आपका चार्जर लगाते ही शॉर्ट हो जाएगा। इस स्प्रे पंप की ये वायरिंग थोड़ी अलग है। ये देखिए, जहाँ पर एल लिखा हुआ है वहाँ पर हमें माइनस वायर अटैच करना है, और जहाँ पर एन लिखा हुआ है, यहाँ पर ये ग्राउंड भी दिया हुआ है, वहाँ पर हमें रेड वायर कनेक्ट करना है। यही इसकी सही वायरिंग है। अगर आप इस न्यूट्रल और एन की जगह माइनस वायर अटैच करोगे तो ये गलत है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें इस सॉकेट का प्लस वायर बैटरी के प्लस वायर में अटैच करना है, और उसके बाद दोस्तों, बैटरी के इसी प्लस वायर में हमें ये जो दोनों मोटर है, इन दोनों मोटर में प्लस का सप्लाई पहले से ही दे रखा है, और जब हम ऑन ऑफ स्विच चालू करते हैं तो उससे मोटर को माइनस सप्लाई मिलता है। दोनों मोटर को माइनस सप्लाई मिलता है, और ये जो प्लस है वो पहले से ही अटैच होता है। तो दोस्तों, हमें बैटरी के इस प्लस वायर में ये मोटर का एक प्लस वायर अटैच करना है। उसके बाद दोस्तों, हमें बैटरी के इसी प्लस वायर में ये जो वोल्टेज इंडिकेटर है उसका प्लस वायर अटैच करना है। उसके बाद दोस्तों, हमें इसी बैटरी के प्लस वायर में ये जो वोल्टेज रेगुलेटर है, जिससे हम पंप की स्पीड कम ज़्यादा करते हैं, उसका प्लस वायर अटैच करना है। मैंने इस बैटरी के प्लस वायर में इस चार्जिंग सॉकेट का एक प्लस वायर लगाया, इस मोटर का एक प्लस वायर लगाया, इस वोल्टेज इंडिकेटर का एक प्लस वायर लगाया, और इस वोल्टेज रेगुलेटर का एक प्लस वायर लगाया। उसके बाद दोस्तों, हमें इस बैटरी के माइनस वायर में सबसे पहले इस चार्जिंग सॉकेट का माइनस वायर अटैच कर लेना है। उसके बाद बैटरी के इसी माइनस वायर में हमें ये वोल्टेज रेगुलेटर है उसका माइनस वायर अटैच कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, ये जो मोटर का डबल स्विच है उसके इस साइड के नहीं तो इस साइड के दोनों माइनस वायर इसमें अटैच कर लेने हैं। ये देखो दोस्तों, मैंने इस बैटरी के माइनस वायर में इस चार्जिंग सॉकेट के एक माइनस वायर लगाया। उसके बाद इस रेगुलेटर स्विच का एक माइनस वायर लगाया, और इस ऑन ऑफ स्विच के ये दोनों माइनस वायर लगाए। उसके बाद दोस्तों, हमारे पास बचे हुए ये दोनों वायर है, और वोल्टेज इंडिकेटर का एक वायर बचा हुआ है, और इस ऑन ऑफ स्विच के ये दोनों वायर बचे हुए हैं, और इस रेगुलेटर स्विच का एक माइनस वायर बचा हुआ है। तो दोस्तों, हमें क्या करना है, इस रेगुलेटर स्विच के इस बचे हुए वायर में
इस वोल्टेज इंडिकेटर का एक वायर अटैच कर लेना है। और दोस्तों इसी वायर में हमें इस मोटर का एक माइनस वायर अटैच कर लेना है। और इसी वायर में हमें इस ऑन ऑफ स्विच का एक वायर अटैच कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, इस मोटर के वायर में एक वोल्टेज इंडिकेटर का एक वायर लगाया, एक वोल्टेज रेगुलेटर का एक वायर लगाया और इस ऑन ऑफ स्विच का एक माइनस वायर लगाया। अब दोस्तों ऑन ऑफ स्विच का एक वायर और बचा हुआ है, वो हमें इस दूसरी मोटर के माइनस वायर में अटैच कर लेना है। दोस्तों इसकी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको स्प्रे पंप ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक मोटर ऑन हो गई और एक दूसरी मोटर ऑन हो गई। और इस स्विच पर भी हम ऑन करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, पंप बिल्कुल रिपेयर हो चुका है। इस तरह से आप इसकी वायरिंग जोड़ सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स।